हेलो गाइस, आई एम दर्शन। ये हमारे पास iMac आया हुआ है जिसमें हम रैम अपग्रेड करेंगे। ये इसमें हम रैम अपग्रेड कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये पूरा वीडियो है। उसके बाद इसको हम पेस्ट करेंगे डिस्प्ले को प्रॉपर पेस्ट किया जाता है, नहीं तो दोबारा निकल जाएगी। तो हम इसको डबल टैप से डिस्प्ले को फिक्स करते हैं। और हमारे पास सारे लैपटॉप मैकबुक रिपेयर होते हैं। रिपेयर कराने के लिए आप गूगल पे कृष्णा कंप्यूटर सर्विसेज सर्च कर सकते हैं।